दोस्तों अगर आपका सबमर्सिबल वाटर पंप का स्टार्टर है इस तरह का और उसके अंदर हमिंग का आवाज़ यानी घर घर का आवाज़ आ रहा है तो उसका क्या मेन रीज़न। तो पहला जो रीज़न है कि अगर जो ये आपके कॉन्ट्रैक्टर टाइप के स्टार्टर रहेंगे तो उसके अंदर जो कॉन्टैक्ट रहता है उसके जो कॉन्टैक्ट रहते हैं उसके अंदर धूल डस्ट या कई बार कार्बन जमा हो जाता है, उसकी वजह से भी घर घर के आवाज़ आते हैं। अगर आप उसको घीस देंगे, सैंड पेपर से साफ़ कर देंगे या फिर कैरोसिन से साफ कर देंगे तो वो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और जो दूसरा रीज़न है लो वोल्टेज की वजह, यानी कि अगर 230 वोल्टेज मिलने चाहिए कॉन्ट्रैक्टर को, उसकी वजह आपको 190 180 यानी कम वोल्टेज मिलता है, उसकी वजह से भी घर घर का आवाज़ आता है। और जो लास्ट रीज़न है कि कई बार टर्मिनल आपके लूज रहेंगे, ठीक है, टर्मिनल को आपने टाइट नहीं किया, उसकी वजह से भी घर घर का आवाज़ आता है।